मैं अपने राक्षस पापा के पास चला जाता हूँ और मैं अपनी मम्मी के पास चला जाता हूँ। ओए चिंटू, वो तेरी नहीं मेरी मम्मी है। बच्चों, मैं तुम में से किसी की भी मम्मी नहीं हूँ। मम्मी चलो जल्दी घर चलते हैं। तकलू लखा, वो तेरी नहीं मेरी मम्मी है। बच्चों, तुम दोनों कौन हो? मैं तुम्हें नहीं जानती। चिंटू बेटा, मैं तेरी मम्मी हूँ, आजा जल्दी घर चलते हैं। अरे यार, फिर मेरे पापा कहाँ हैं? सॉरी बेटा, मैं चोरी करने गया था इसलिए लेट हो गया। अबे चोर और राक्षस, तुम दोनों पकड़े गए। जो चोर नहीं है वो लाइक सब्सक्राइब कर दो।